अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ अल्लाह के फजल करम से आप भी खैरियत से होंगे और आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज हम एक ऐसी फैमिली के पास आए हैं उनका मकान बारिश की वजह से गिर गया है। तो बाबा जी है और अम्मा है, ये काफ़ी ज़्यादा परेशान है। तो मज़ीद बाबा जी से पूछते हैं इसे क्या परेशानी है। अस्सलाम वालेकुम। मैं बर्बाद थी गई है, मेरी कैसे नहीं बची। मैंने निके निके बच्चे मेरा बच रहा मर गए। मैं आज जते हलाक हूं, मैंने किते फरमाओ। हाँ, मकान ढह गए मेरे निके निके, रहम करो। मींह है सही कोठा ढह गए बहरी जा है पिया बैठा अल्लाह वास्ते पा दो मैं को कोठा फर पवत हमारा बच्चे बड़े निके निके बच्चन मीह बैठन थे। मेरे को मेहरबानी करो। मैंने जवान चार मैंने बाल मेरे दो पैसा छोटे काल ही हैं दो मैं वजन पछा मैं उन्हें ना कोई ते मींह है कोठा ढह गए हुन बहरी जा है गया बैठा मेहरबानी करो साको कोठा पा दो मेहरबानी का थी बंद है ते पा दो ए मैडा ते मेहरबानी करो। मैं बैठे दर ते बैठी हूं, मेरा कोठा ढह गया। मैंने दू बालन बे जवान ओ मिसाले बैठे घर बैठे दू मेरा मुंडा मली खड़े हम सारे घर बैठी हूं। मैंने ते मेहरबानी करो। मैं उजड़ गई, मेरा कराना लाओ मर गई, मेरा घर बच रहा मर गए, मैं मर गई। बाबा जी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। इनकी छोटी 4 बेटियां हैं। ये माँ जी है, रो रो के इनका बुरा हाल है। इनके रहने के लिए मकान नहीं, बारिशों की वजह से मकान की छत भी गिर गई, मकान भी गिर गया। तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है इन फैमिली के लिए एक मकान दिया जाए और जो भी नेक काम में हमारा साथ दीजिए ताकि हम आपकी जो भी हम इनका पहुँचा।